फ्रेंड्स, मैं हूं मृत्युंजय एंड वेलकम टू माय चैनल। ये वीडियो में हम एक मल्टीमीडिया स्पीकर का अनबॉक्सिंग करेंगे जो कि हरमन कंपनी से आता है और उसका मॉडल नेम है इन्फिनिटी हार्डरॉक 210। अनबॉक्सिंग करने से पहले अगर आप अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिए। सो आप देख सकते हो, यह है वो स्पीकर इन्फिनिटी बाय हरमन, मॉडल हार्डरॉक 210। ये जो स्पीकर है ये 50 RMS का है और इसका पीक आउटपुट जो है वो 100 वाट का है और ये ब्लूटूथ सपोर्ट भी है। ब्लूटूथ में आप इसको कनेक्ट कर सकते हो और ये 3 बास सोल्यूशन के साथ आता है। एक आप नॉर्मल प्ले करते हो तो वो एक बास हो गया, देन आप मूवी प्ले कर रहे हो तो वो आप सेट कर सकते हो उसके लिए डिफरेंट। देन आप अगर इनकेस गेमिंग कर रहे हो तो गेमिंग के लिए भी आप सेपरेटली सिलेक्ट कर सकते हो बास लेवल। देन ये जो स्पीकर है इसका फ्रीक्वेंसी रेंज 20 हर्ट्ज से लेके 20,000 हर्ट्ज तक सपोर्ट करता है, तो लो हाई फुल रेंज सपोर्ट करता है ये स्पीकर। और इसमें जो सोर्स है 3 सोर्स में से आप इसमें इनपुट दे सकते हो। देखिए, ब्लूटूथ से भी आप इसे कनेक्ट कर सकते हो, USB से भी कनेक्ट कर सकते हो, प्लस RC केबल के थ्रू कनेक्ट कर सकते हो। ये जो मल्टीमीडिया स्पीकर है इसके आप मोबाइल, टैबलेट, लैपटॉप एंड कंप्यूटर के साथ कनेक्ट कर सकते हो। इसका जो पिक आउटपुट है 100 वाट का है और इसके साथ 2 सैटेलाइट स्पीकर आ जाता है और एक मेन सबवूफर आ जाता है। तो without wasting any more time, let's check it out. अनबॉक्सिंग से पहले बता दूँ, ये जो स्पीकर है ये इसका MRP 8000 का है और ये ऑनलाइन में आपको अराउंड 4500 से 5000 के बीच में आ जाएगा डिस्काउंट देके। इफ़ यू आर लकी तो इनकेस कुछ मेगा डिस्काउंट चल रहा है या ऑफ़र चल रहा है, आप उससे भी कम में ये ऑर्डर कर सकते हो। यह हो गया यूज़र मैनुअल। नाउ लेट्स अनबॉक्स दिस। तो बॉक्स में ये पावर कॉर्ड आ जाता है, देन उसके साथ RCA केबल दिया हुआ है। एक स्मॉल रिमोट कंट्रोल दिया हुआ है उसके साथ बॉक्स में। देन आपका पावर केबल एंड आपका RCA केबल। ये रहा आपका सैटेलाइट स्पीकर। इससे देख सकते हो, ये है आपका सैटेलाइट स्पीकर। देखने में काफ़ी लाइट वेट है, फुल प्लास्टिक बॉडी है। सेकंड स्पीकर, ये रहा सेकंड स्पीकर्स का डिज़ाइन बहुत अच्छा लग रहा है। सिर्फ
ये फुल बहुत लाइट वेट है और प्लास्टिक फुल प्लास्टिक बॉडी है। अगर ये मेटल बॉडी या वुडन एनक्लोजर रहता था और अच्छा होता था। ठीक है, अभी मिक्सिंग करते हैं। अभी ये रहा अपना मेन सब ऑफर। ये काफ़ी ऑफर का साइज़ भी बड़ा है और वेट भी काफ़ी ज़्यादा है। और ये जो है ये फुल वुडन एनक्लोजर है। डिज़ाइन काफ़ी अच्छा है। इसको मैच करने के लिए अगर सैटेलाइट स्पीकर का जो बिल्ड क्वालिटी वो बिल्ट वुडन का रहता था तो और अच्छा मैच भी होता था और अच्छा लगता था। मैं उल्टा रखा है, ये देख सकते हो इसका लुक ऐसा है। सामने से काफ़ी ब्यूटीफुल लुक है और साइड एंगल से आपको 4 बटन दिया हुआ है जो आपका पावर ऑन ऑफ बटन है। देन आपको सॉन्ग्स स्विच कर सकते हैं आप। देन वॉल्यूम प्लस एंड वॉल्यूम माइनस का बटन है। साथ में एक USB पोर्ट है जो कि आप USB कनेक्ट कर सकते हो वहाँ से। पीछे आपका ECO ऑन ऑफ मोड है। देन RCA इनपुट आपका है। देन यहाँ पे आपका पावर इनपुट ऑन ऑफ स्विच और ये रहा आपका सब ऑफर। दोस्तों ये जो सब ऑफर का साइज है 6.5 इंच का सब ऑफर है, काफ़ी बड़ा है तो साउंड भी उसका अच्छा आना चाहिए। सब ऑफर का बिल्ड बहुत ही अच्छा लग रहा है, लुक वाइज ऑसम लग रहा है। स्पीकर का सिर्फ थोड़ा सा डिसअपॉइंटमेंट है, वुडन एनक्लोजर दिया रहता और अच्छा होता था। स्पीकर हमने देख लिया, स्पीकर के साइज। अभी इसका साउंड क्वालिटी टेस्ट करके देखते हैं।
over the edge. Feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds jumping and I hear my name, grasping into life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Lion's gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land.
सो फ्रेंड्स, ये था इन्फिनिटी हार्डरॉक 210 स्पीकर। आपने देख लिया इसका साउंड टेस्ट। मुझे तो इसका साउंड बहुत पसंद आया। होपफुली आपको भी इसका साउंड बहुत पसंद आया रहेगा। अगर आपको ये चीज़ परचेज़ करना है तो मैं इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक मेंशन कर दूंगा, वो था अमेजन एंड फ्लिपकार्ट का, तो आप वहाँ पे जाके परचेज़ कर सकते हैं। दिस इज़ समथिंग दैट इज़ वर्थ इन्वेस्टिंग फॉर। साउंड क्वालिटी बहुत ही अच्छा है, बेस बहुत ज़बरदस्त है। और आप ये जो मैं प्ले कर रहा था साउंड, ये अराउंड 40% का वॉल्यूम में था। आप इसको कितना भी खींच के ले सकते हैं आगे। और इसका साउंड डिस्टॉर्शन नहीं होता है, ऑलमोस्ट नहीं होता है। मैं भी एबव 80% ऑफ जाते हो तो मैं भी उस टाइम में कुछ हो सकता है, बट काफ़ी ज़बरदस्त साउंड था इसका। सो अभी तक आप अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिए। आपको इससे बहुत और ऑसम प्रोडक्ट्स देखने मिलेंगे आगे। सो फॉर नाउ दैट्स इट। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, एक न्यू प्रोडक्ट के साथ। टिल देन बाय बाय, टेक केयर।